हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी को स्टडी मटेरियल में तो मैं आप सभी के बीच में बहुत बड़ी अपडेट देने जा रहा हूँ। सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के रिलेटेड जो एग्ज़ाम हो चुका है बट अभी तक रिजल्ट नहीं आया है। तो मैं आप लोगों के बीच में ये जानकारी देना चाहता हूँ कि अभी तक रिजल्ट क्यों नहीं आया है। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखें और चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो जानकारी देना चाहता हूं दोस्तों कि अभी तक रिजल्ट में इतना लेट क्यों हो रहा है, तो इसका वजह क्या है। तो उससे पहले मैं थोड़ा वैकेंसीज़ के बारे में भी आप लोगों को जानकारी दे देना चाहता हूं। तो देखिए, इस जगह पे असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर का पोस्ट टोटल 143 पोस्ट और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का पोस्ट 1315 पोस्ट, यानी 1315 जो पोस्ट है, ये 1315 पोस्ट बहुत ही मतलब अधिक संख्या में ये पोस्ट है दोस्तों, बहुत अधिक संख्या में। ये 1315 पोस्ट के लिए आप लोगों को जो एग्ज़ामिनेशन लिया गया है, तो बात किया जाए, मैं थोड़ा जानकारी ये भी दे देना चाहता हूँ कि कितने नंबर पे आपका टाइपिंग टेस्ट के लिए आपको क्वालिफाई कर दिया जाएगा। तो इसमें अगर आपका जो 100 नंबर में अगर आपका ईवर से अगर 40% अगर आपका मार्क्स आ रहा है तो आपको टाइपिंग टेस्ट के लिए आपको बुलाया जाएगा। आप निश्चित रहिए, आपको इससे कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है कि मेरा 40 नंबर है, मेरा 45 नंबर है, मेरा 45 नंबर है। कोई आपको घबराने की ज़रूरत ही नहीं है। आपका 40 नंबर बन रहा है तो आप निश्चित जान लीजिए, आप टाइपिंग का तैयारी कीजिए। और SC ST OBC EWS उसके अगर 35 नंबर है तो आप टाइपिंग टेस्ट के लिए एकदम प्रिपेयर रहिए। आप निश्चित जान लीजिए कि आपको टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। बात किया जाए टाइपिंग टेस्ट की, तो टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड मैं कई वीडियो इस चैनल पे दे दिया हूँ, लेकिन मैं एक और भी नया वीडियो चैनल पे आप लोगों के बीच में लाने वाला हूँ, जिसमें रियलिटी में आखिर होता क्या है हम लोगों के साथ टाइपिंग करते हैं। तो उसके बारे में मैं कुछ कुछ आप लोगों को जानकारी दे देता हूँ कि टाइपिंग टेस्ट जब भी करते हैं तो कभी कदार लगता है कि यार एक ही चीज़ बार बार कर रहे हैं, एक ही चीज़ बार बार कर रहे हैं और स्पीड नहीं बढ़ रहा है। तो उसके लेकर के मैं आप लोगों को इस चैनल पे एक नया वीडियो कुछ 1 से 2 दिन के अंदर मैं डाल दूंगा कि आखिर आपका स्पीड नहीं बढ़ रहा है तो आप क्या करें। आइए रियलिटी है, आप अगर 1-2 मतलब मैं वीडियो डालूंगा उसके 1 से 2 दिन बाद ये चीज़ आप करके देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा निश्चित रूप से इसी तरीके से स्पीड नहीं बढ़ती है तो टेंशन भी होता है और स्पीड कंफर्म आपको बढ़ जाएगा। आप ये वीडियो देखिएगा, आने वाला वीडियो जो मैं डालूंगा उस वीडियो के बाद में, तो आप निश्चित रूप से आप ये चीज़ देखिएगा कि आपका टाइपिंग टेस्ट में स्पीड बढ़ जाएगा। तो दोस्तों बात करते हैं कि आखिर रिजल्ट में इतना लेट क्यों हो रहा है। तो आप सभी लोगों को पता है दोस्त, अभी जो SSC GD, अभी SSC GD का एग्ज़ाम ये फिजिकल चल रहा है। SSC GD का क्या चल रहा है? फिजिकल चल रहा है। तो SSC GD का फिजिकल चल रहा है तो हर एक सेंटर पे, जैसे CRPF का जिस जिस जगह पे यूनिट है वहाँ पे चल रहा है, CISF BSF हर एक जगह पे फिजिकल चल रहा है। तो सभी लोग जो भी अभी हैं वो सभी लोग बिजी हैं अभी किस चीज़ में, तो अभी SSC GD का ये फिजिकल में सभी लोग अभी बिजी हैं, इसी का फिजिकल में बिजी हैं। तो फिजिकल जैसे ही कंडक्ट होती है, इसका जैसे ही लास्ट होती है, उसके 15 दिन के अंदर में रिज़ल्ट आपके बीच रहेगा। और रिज़ल्ट के बाद आपको ज़्यादा टाइम नहीं देगी CRPF, क्योंकि ऑलरेडी बहुत लेट कर चुकी है कि ये SSC GD वैकेंसी के वजह से, क्योंकि अभी सभी लोग SSC GD के वैकेंसी में लगे हुए, जिसके वजह से आपका रिज़ल्ट नहीं बन रहा है। ठीक है, तो बहुत जल्द ही रिज़ल्ट आपको आ जाएगी SSC GD का। ये जैसे ही ख़त्म होता है उसके बाद देखिए आपका टेक्निकल का भी एग्ज़ाम, ये टेक्निकल का भी CRPF फॉर्म भरा चुका है, इसका भी एग्ज़ाम वो लेगा। तो अगर आप टाइपिंग टेस्ट का तैयारी कर रहे हैं तो आप लगे रहिए, आप मैटर पे तैयारी कीजिए। पहली बात, आप मैटर पे तैयारी कीजिए, क्योंकि CRPF हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में जो एक टाइपिंग टेस्ट होती है वो मैटर पे होती है, पेपर पे होती है, ना कि आपको सामने सामने दिखेगा।
क्योंकि मैं सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल 2016 में जब वैकेंसी आई थी, मैं उस समय एग्ज़ाम क्वालिफाई करने का बस वही नियम है, जो क्वालिफाइंग परसेंट जो दिया हुआ है बस उतना लाइएगा, आपको क्वालिफाई कर दिया जाएगा। तो वही किया गया था उस समय, तो मैं क्वालिफाई हुआ था और मैं टाइपिंग टेस्ट में भी भाग लिया था, जिसमें टाइपिंग टेस्ट थोड़ा टफ होता है। मतलब और भी एग्जामिनेशन और भी, जैसे बीएसएफ हो गया, सीआरपीएफ, बीएसएफ हो गया, सीआईएसएफ हो गया, आईटीबीपी हो गया, ये सब बीएसएफ, सीआईएसएफ और भी ये सबसे टफ होती है इसका सीआरपीएफ का जो टफ होती है, ये सबसे टफ होती है, क्योंकि ये सब पे थोड़ा नॉर्मल भी होती है, लेकिन इसका सबसे टफ होती है। इसका टफ होने का वजह भी है कि हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल सीआरपीएफ में बहुत ही, मतलब ये सबसे बढ़िया है, ये सबसे बहुत ही बढ़िया है सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में। मिनिस्ट्रियल एक ऐसी जॉब है भाई, अगर आप मान लिया जाए अगर इसको छोटे में ले रहे हैं तो आप बहुत ही भूल कर रहे हैं। मिनिस्ट्रियल इतनी बढ़िया जॉब है कि आप अगर हो जाता है तो आप समझ लीजिए कि आपको ना इसमें किसी प्रकार की आपको फील्ड में निकलने की ज़रूरत है, ना आपको किसी प्रकार की आपको मतलब परेशान होने की ज़रूरत है। आप आराम से ऑफिस में रहिएगा, ऑफिस में वर्क कीजिएगा। तो दोस्त, मैं आप लोगों के बीच में बताया कि सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का रिज़ल्ट कब है। तो बस जैसे ही एसएसजीडी का एग्ज़ाम ख़त्म होती है, आप निश्चित रूप से जान लीजिए कि सिर्फ एग्ज़ाम ही का रिज़ल्ट ही नहीं दिया जाएगा, उसके साथ साथ ये टाइपिंग टेस्ट का डेट भी अनाउंस किया जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी बहुत लेट हो चुका है। तो आप लोग लगे रहिए टाइपिंग टेस्ट में। बाकी बात और भी इससे रिलेटेड जानकारी अगर प्राप्त होती है तो आप लोगों के बीच में मैं इस चैनल के माध्यम से जानकारी दूंगा। तो फिर चलते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।